অক্ষয় তৃতীয়ার এই শুভক্ষণে আমাদের তরফ থেকে থাকছে স্বর্ণ অক্ষয় অফার, শুধুমাত্র আপনাদের জন্যই। প্রতিটি কেনাকাটার সাথে থাকছে নিশ্চিত উপহার আর গিফট কুপন। ওরিয়েন্ট জুয়েলার্স, শুধুই হলমার্ক। Yeah.
আমরা ক্ষত বিক্ষত হয়েছে। আমি বক্তব্যের প্রথমেই স্মরণ করব জঙ্গলমহলে ঝাড়গ্রামের জামমনির কিষাণ মোর্চার নেতা কিশোর মান্ডি, যিনি গত বছর এই দিনে বিজেপি করার অপরাধে খুন হয়েছিলেন, শহীদ হয়েছিলেন, তাকে আমি স্মরণ করব। পশ্চিমবাংলায় সংবিধানের সমস্ত স্তম্ভগুলো এই অত্যাচারী স্বৈরাচারী মমতা ব্যানার্জির সরকার ভেঙে দিয়েছে। বিধানসভার অভ্যন্তরে ভারতীয় জনতা পার্টির বিধায়করা আক্রান্ত, বিরোধী দল নেতা চিফ হুইপ মনোজ সিংহরা বহিষ্কৃত বিধানসভা থেকে অনির্দিষ্টকালের জন্য। মিডিয়া আমাদের সংবিধানের অন্যতম স্তম্ভ, সেই মিডিয়াকে মুখ্যমন্ত্রী বলছেন আপনারা টিভিতে নিউজ শুনবেন না, টক শো শুনবেন না, ডিবেট দেখবেন না, শুধু সিরিয়াল দেখুন। আজকে পশ্চিমবঙ্গে শুধু মিডিয়া জনপ্রতিনিধি নয়, ব্যুরোক্রেসিও আক্রান্ত। 108টা পুরসভার ভোট লুট হল, একটা ছোট্ট পুরসভায় বিরোধীরা জিতেছিল, সেই পুরসভায় জেতার জন্য সেখানকার ওসিকে পরের দিন ট্রান্সফার করে দেওয়া হল। তাই পশ্চিমবঙ্গের এই গণতন্ত্রকে বাঁচাতে গেলে আমাদের সবাইকে মোদীজির মার্গদর্শনে, অমিত শাহজির নেতৃত্বে, নাড্ডাজির নেতৃত্বে আমাদেরকে ভারতীয় জনতা পার্টিকে আরো শক্তিশালী করতে হবে। আমি অনেক বলার সুযোগ পাই, ভবিষ্যতেও পাব। আমি শুধু আমার নেতাকে স্বাগত করলাম এবং আপনাদের আশীর্বাদ নিয়ে এক বছর ধরে যেমন নির্বাচন পরবর্তী সন্ত্রাস নিয়ে আমরা আন্দোলন করছি, মানুষকে স্মরণ করাচ্ছি, নীতি সংগ্রহ করছি, সাথে সাথে গর্বের সঙ্গে এটাও ঠিক স্বৈরাচারী মমতা ব্যানার্জি, তিনি গত বছর দোসরা মে নন্দীগ্রামে আমার কাছে পরাজিত হয়েছিলেন 1956 ভোটে। এই স্বৈরাচারী শাসকের পরাজয়ের বর্ষপূর্তিও আমরা সবাই পালন করছি একসঙ্গে, এবং আসুন আমরা সবাই একসঙ্গে মিলে উত্তরবঙ্গের বঞ্চনা, উত্তরবঙ্গের যন্ত্রণা, উত্তরবঙ্গকে পিছিয়ে রাখার বিরুদ্ধে গোটা বাংলার সঙ্গে হাতে হাত মিলিয়ে আমরা লড়াই করি। সকলকে আমি ভারতীয় জনতা পার্টির পক্ষ থেকে আন্তরিক শ্রদ্ধা, সম্মান, শুভেচ্ছা, অভিনন্দন, জোহার জানিয়ে আমার কথা শেষ করলাম। ভারত মাতা কি, ভারত মাতা কি, জয় শ্রী রাম, গো মাতা কি, গো মাতা কি, গঙ্গা মাতা কি, জয় জয় শিব চণ্ডী, জয় জয় শিব চণ্ডী, জয় জয় শিব চণ্ডী, অমিত শাহজি জিন্দাবাদ, অমিত শাহজি জিন্দাবাদ, অমিত জি আগে বড়ো, হম তুমারি সাথ হ্যায়, অমিত জি আগে বড়ো, হম তুমারি সাথ হ্যায়, অমিত জি কাশ্মীর কো সিধা কিয়া, বঙ্গাল কো ঠিক করনা চাহিয়ে, আপ আগে বাড়িয়ে, হম সব আপকা সাথ হ্যায়, বন্দে মাতরম। এখন আমাদের সামনে বলবেন প্রদেশের সভাপতি মাননীয় ডক্টর সুকান্ত মজুমদার। ভারত মাতা কি, কুচবিহারের লোকেদের গলার আওয়াজ পাওয়া যাচ্ছে না তো? ভারত মাতা কি, ভারত মাতা কি, জয় শ্রী রাম। আজকে আমাদের এই উত্তরবঙ্গের মাননীয় গৃহমন্ত্রী অমিত শাহজি আমাদের মাঝে উপস্থিত হয়েছেন, তাকে জোরে হাততালি দিয়ে স্বাগত জানান এই উত্তরবঙ্গের পবিত্র মাটি থেকে। মাননীয় অমিত শাহজি আজকে আমাদের মধ্যে উপস্থিত আছেন, উপস্থিত আছেন আমাদের বিরোধী দল নেতা, যিনি মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী, পশ্চিমবঙ্গের মুখ্যমন্ত্রীকে কম্পার্টমেন্টাল মুখ্যমন্ত্রীতে পরিণত করেছেন, সেই শুভেন্দু অধিকারী, তার জন্য জোরে হাততালি দেবেন।
উপস্থিত আছেন আমাদের রাজ্যের অন্যতম নেতা, আমাদের কেন্দ্রের সহসভাপতি মাননীয় দিলীপ ঘোষ মহাশয়, তার জন্য জোরে হাত তালি দেবেন। কেন্দ্রীয় মন্ত্রীরা উপস্থিত আছেন, মাননীয় নিশীত প্রামাণিক, মাননীয় জন মাল্লা সহ অন্যান্য সাংসদরা, তাদের জন্য জোরে হাত তালি দেবেন। বিধায়করা উপস্থিত আছেন, সময় খুব কম, মূল বক্তা অন্যরা। মূল বক্তা আজকে অবিশ্বাসী, সেই আমি আমার বক্তব্যকে দীর্ঘায়িত করব না। বন্ধুগণ, তার আগে আপনাদের সকলকে জানাই নমস্কার। রাজবংশী আমার দাদা দিদিদের দণ্ডবোধ, আর আমার গোর্খা যারা দাদা দিদি আছে, তাপাই হারুলাই মেরো ধেরে ধেরে নমস্কার। আজ এই উত্তরবঙ্গের মাটিতে মাননীয় অমিত শাহজি এসছেন। বন্ধুগণ, আমরা লড়াই করছি, এই লড়াই পশ্চিমবঙ্গকে বাঁচানোর লড়াই, আর সেই লড়াই মাননীয় অমিত শাহজি আমাদের সাথে আছেন। সেই বার্তা দিতে উনি ওনার ব্যস্ত প্রোগ্রাম থেকে সময় বের করে আমাদের এই উত্তরবঙ্গে উড়ে এসেছেন মাননীয় মুখ্যমন্ত্রীকে জবাব দেওয়ার জন্য, আর আজকে এখান থেকে জবাব দেবেন, আর সেই লড়াই আমরা জারি রাখব। গত লোকসভা নির্বাচনে উত্তরবঙ্গ পথ দেখিয়েছে, সব থেকে বেশি সাংসদ, 8 জনের মধ্যে 7 জন সাংসদ আমরা মাননীয় মোদীজির হাতে তুলে দিয়েছি। আগামী 24-এও আমরা সেই সাংসদদেরকে মাননীয় মোদীজির হাতে তুলে দেব, আমাদেরকে কথা দিতে হবে। তাই বন্ধুগণ, এই লড়াই চলবে, লড়াইকে আমাদেরকে সামনের দিকে এগিয়ে নিয়ে যেতে হবে, আর সেই লড়াইয়ে আমাদের কেন্দ্রীয় নেতৃত্ব আমাদের সাথে আছে। মনে রাখবেন, ভারতীয় জনতা পার্টি গোটা ভারতবর্ষের বিভিন্ন রাজ্যে ক্ষমতায় আছে, কিন্তু ভারতীয় জনতা পার্টির লড়াই এখনো শেষ হয়নি। কারণ যতক্ষণ না পর্যন্ত পশ্চিমবঙ্গের নবান্নের উপরে গেরুয়া পতাকা উঠছে, ততক্ষণ পর্যন্ত ভারতীয় জনতা পার্টির লড়াই শেষ হবে না। আর মাননীয় অমিত শাহজি আজকে সেই বার্তা দিতে এখানে এসেছেন। আজকে আমাদের মধ্যে রাজু মিশ্রা উপস্থিত আছেন, এখানকার যশস্বী সাংসদ, মাননীয় জয়ন্ত রায় উপস্থিত আছেন, যশস্বী সাংসদ, যারা লড়াই করছেন, চোখে চোখ রেখে লড়াই করছেন, আর এই লড়াইকে সামনের দিকে আমরা এগিয়ে নিয়ে যেতে চাই। আপনারা থাকবেন তো এই লড়াইয়ে, থাকবেন, কুচবিহার থাকবে, আলিপুরদুয়ার, জলপাইগুড়ি, উত্তর দিনাজপুর, মালদা, দক্ষিণ দিনাজপুর, দুই হাত মুঠি করে আমার সাথে বলুন, ভারত মাতা কি, ভারত মাতা কি, ভারত মাতা কি। এইবার আমি মাননীয় গৃহমন্ত্রী অমিত শাহজিকে অনুরোধ করব তার মূল্যবান বক্তব্য রাখার জন্য। मेरे साथ जोर से बोलिए, भारत माता की। अरे भाई, ये उत्तर बंग वालों की आवाज को क्या हो गया है? कलकत्ते में ममता दीदी तक हमारी गूंज जानी चाहिए। दोनों हाथ उठाइए, परिवर्तन के संकल्प की मुट्ठी भींचिए, प्रचंड आवाज से बोलिए, भारत माता की, भारत माता की। मंच पर उपस्थित हमारे सांसद और प्रदेश अध्यक्ष श्रीमान सुकांत मजूमदार जी, बंगाल विधानसभा में प्रतिपक्ष के नेता सुवेंदु अधिकारी जी, भारतीय जनता पार्टी के राष्ट्रीय उपाध्यक्ष और पूर्व अध्यक्ष दिलीप घोष जी, केंद्रीय मंत्री निशीत प्रामाणिक जी, जॉन बाला जी, मंच पर उपस्थित सारे सांसद और विधायकगण, भारतीय जनता पार्टी के पदाधिकारीगण, और आज उत्तर बंग की ये
विराट जनसभा में आए हुए सभी मेरे प्यारे भाइयों बहनों माताओं और मेरे जिगर के टुकड़े जैसे युवा मित्रों को मेरा प्रणाम। मित्रों, आज बहुत समय के बाद, एक साल के बाद मैं बंगाल की भूमि पर आया हूं। क्यों एक साल के बाद आया बाद में बताता हूं मैं, मगर जब यहां पर आया हूं तब रामकृष्ण परमहंस, स्वामी विवेकानंद, गुरुवर टैगोर, ईश्वर चंद्र विद्यासागर, नेताजी सुभाष चंद्र बोस, श्यामा प्रसाद मुखर्जी, खुदीराम बोस, बंकिम बाबू, चैतन्य महाप्रभु, श्री अरविंद, ये सभी की ये पवित्र बंगाल की भूमि को मैं प्रणाम कर मेरी बात की शुरुआत करना चाहता हूं। भाइयों बहनों, आज मैं उत्तर बंगाल में आया हूं तब ठाकुर पंचानंद वर्मा, स्वर्गीय जगत दीपेंद्र नारायण जी, उनको भी प्रणाम कर मेरी बात की शुरुआत करना चाहता हूं। मित्रों, उत्तर बंग की ये भूमि आनंदमय भट्टाचार्य, देवेश रॉय, श्रीमती मंटू घोष, लुई बैंक्स, भगत बहादुर बुढ़ापीर जी और श्रीमान गंभीर नेपाली की भूमि है। ये भूमि को मैं प्रणाम कर मेरी बात की शुरुआत करना चाहता हूं। मित्रों, आज जब मैं आया हूं तब सबसे पहले उत्तर बंग और पूरे बंगाल की जनता का बहुत बहुत धन्यवाद करना चाहता हूं। मित्रों, हृदय से धन्यवाद करना चाहता हूं, क्योंकि गत चुनाव में, विधानसभा चुनाव में जब हम मैदान में उतरे तब हमारे पास 3 सीटें थी, सिर्फ 3 सीटें। आप लोगों ने भारतीय जनता पार्टी को 3 से बढ़ाकर 77 सीटों का विजय दिलाया, इसके लिए बंगाल की जनता का मैं धन्यवाद करना चाहता हूं। भारतीय जनता पार्टी को विधानसभा चुनाव में 2,88,00,000, मैं फिर से बोलना चाहता हूं, 2,28,00,000 वोट देकर आपने गांव गांव में भारतीय जनता पार्टी को मजबूत किया है। पूरे देश भर की भारतीय जनता पार्टी बंगाल की जनता की ऋणी। मित्रों, आप सबने, बंगाल की जनता ने एक मैंडेट दिया कि तीसरी बार ममता दीदी को मुख्यमंत्री बनाइए। हम तो लोकतंत्र में विश्वास करने वाले लोग, ये मैंडेट को हमने माना। हम सोचते थे मां माटी और मानुष का नारा देने वाली दीदी जब 3-3 बार बंगाल की जनता मुख्यमंत्री बनाई तब अब तीसरी बार सुधरेगी, वो सुधर जाएगी, ऐसा हम मानकर चलते थे। 1 साल तक राह दिखा। बंगाल के लोगों, बताइए, आज बंगाल के अंदर अत्याचार कम हुआ है क्या? जोर से बोलिए, हुआ है क्या? कटमनी बंद हुआ है क्या? भ्रष्टाचार बंद हुआ है क्या? सिंडिकेट का राज बंद हुआ है क्या? भाजपा के कार्यकर्ताओं की हत्या बंद हुई है क्या? ममता दीदी, 3 बार आपको चुनाने के बाद भी आप नहीं सुधर रही है। आप ये मत सोचना कि भाजपा वाले लड़ेंगे नहीं। मैं आज यहां उत्तर बंग की भूमि पर कहकर जाता हूं, जब तक आप बंगाल की जनता पर अत्याचार, भ्रष्टाचार, कटमनी और सिंडिकेट का राज समाप्त नहीं करेगी,
भारतीय जनता पार्टी आपके खिलाफ अपनी लड़ाई चालू रखेगी और उसको परिणाम तक हम पहुंचाएंगे। आप क्या सोचते हो कि बंगाल के गरीबों का अधिकार आप लूटोगे और भारतीय जनता पार्टी चुप रहेगी? संभव ही नहीं। हम तो मोदी जी के नेतृत्व में सोनार बांग्ला का स्वप्न लेकर बंगाल के अंदर निकले हैं। मित्रों, अभी अभी चुनाव के बाद जो हिंसा हुई है, वो हिंसा के बाद मानव अधिकार आयोग ने कहा कि यहां पर कानून का राज नहीं है, यहां पर जो सत्ता में है उनकी इच्छा का राज चल रहा है। 101 लोगों की हत्या कर दी, 1829 लोग घायल हुए और 161 से ज्यादा मुकदमों में टीएमसी के गुंडे अपराधी पाए गए। माताओं, भाइयों, बहनों, आज मैं प्रदेश भर के भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता को कहकर जाता हूं, डरिएगा मत, ममता दीदी के अत्याचार तो बहुत कम है। हम केरल से लेके पूरे देश में 1950 से राष्ट्रवाद के आधार पर राजनीति करते हुए आए हैं। हमें कोई रोक नहीं सकता, बंगाल में भी बीजेपी को बढ़ने से कोई रोक नहीं सकता। राजनीति भाइयों में आए हैं। 22 मार्च से लेकर अब तक 181 राजनीतिक हिंसा की घटनाएं हुई और सुप्रीम कोर्ट ने कड़ी टिप्पणी के बाद सीबीआई को 64 बलात्कार के मामले और 52 हत्या के मामले सौंपने पड़े। निवृत्त हाईकोर्ट चीफ जस्टिस की अध्यक्षता में 698 मामलों की एसआईटी बनानी पड़ी। और दीदी, देश भर में कुछ भी होता है, यहां से डेलीगेशन भेजती, टीएमसी का डेलीगेशन भेजती है। अरे दीदी, वीरभूम में आपने 8 महिलाओं को और एक बच्चे को जिंदा जला दिया, वहां क्यों डेलीगेशन नहीं भेजा भाई? क्यों? वीरभूम वाले आपके लोग नहीं है क्या? फैक्ट फाइंडिंग टीम नदिया क्यों नहीं गई जहां एक नाबालिग बच्ची पर रेप हुआ, बलात्कार हुआ, वहां पर फैक्ट फाइंडिंग टीम क्यों नहीं गई? मित्रों, ममता दीदी ने आर्थिक रूप से बंगाल को कंगाल कर रख दिया है। 1947 में बंगाल का जीडीपी में, देश के जीडीपी में हिस्सा 30% था और 31% से घटकर 2022 में 3.3% कर दिया है। 3.3%। ममता दीदी, बंगाल की जनता को आप जवाब देगी क्या? एफडीआई 2011 में 1% थी, आज भी 1% है, आपने कोई बढ़ोतरी नहीं की है। मित्रों, आज मैं कहता हूं, प्रति व्यक्ति आय में पश्चिम बंगाल 2011 में 7वें नंबर पर था, 2022-20 में 7वें नंबर से गिरकर 23वें नंबर पर आ गया है। और मित्रों, ममता दीदी ने बंगाल को ऋण से बोझ के तले दबा दिया है। वेस्ट बंगाल का कुल खर्च 2011 में 1.9 लाख करोड़ था, 2022 में 1.9 लाख करोड़ से बढ़कर 5.5 लाख करोड़ करने का काम ममता दीदी ने किया है। मित्रों, मैं आज आप सबको कहना चाहता हूं कि बंगाल के अंदर टोल मनी भाई हो गया, आप नारे मत लगाइए,
भाजपा के कार्यकर्ता नारे मत लगाइए भैया, टोल मनी और सिंडिकेट का राज फिर से शुरू हो गया है। मित्रों, इसके अंदर परिवर्तन लाना पड़ेगा। उत्तर बंगाल को हमेशा ममता दीदी ने अन्याय किया है। भारत सरकार ने जो एम्स भेजी थी उसको आज बदलने का काम किया है, जिससे उत्तर बंगाल को इसका फायदा न मिले। देश भर में जहां जहां भाजपा की सरकारें हैं वहां पर मेट्रो कॉरपोरेशन बनाए गए, यहां पर मेट्रो कॉरपोरेशन नहीं बनाया गया क्योंकि सिलीगुड़ी और जलपाईगुड़ी को मेट्रो न मिले। पूरे देश भर में पावर का दाम सबसे ज्यादा अगर कहीं पर है तो बंगाल के अंदर है। पूरे देश भर में पेट्रोल का दाम 115 रुपया अगर कहीं पर है तो बंगाल में है। जहां भाजपा की सरकारें हैं वहां 105 रुपये में पेट्रोल बिकता है, यहां 25% जीएसटी और 13 रुपया और टैक्स बंगाल सरकार ने लगाया है। मित्रों, आज भी पूरे बंगाल के गरीबों को आयुष्मान भारत योजना का फायदा नहीं मिला। मुझे बताओ भाइयों बहनों, 5 लाख रुपया बंगाल के हर गरीब को मिल सकता है, बंगाल के गरीब को मिलना चाहिए या नहीं मिलना चाहिए? जोर से बोले, मिलना चाहिए या नहीं मिलना चाहिए? ममता दीदी मोदी जी की लोकप्रियता से डरकर आयुष्मान भारत योजना बंगाल में लागू नहीं करेंगे और किसान सम्मान निधि भी 5 साल के बाद भेजने का काम किया है। मित्र, आज मैं उत्तर बंगाल में आया हूं, मैं आपको स्पष्टता कर जाता हूं, तृणमूल कांग्रेस सीएए के बारे में फाय फैला रही है कि सीएए जमीन पर लागू नहीं होगा। मैं आज कहकर जाता हूं, कोरोना की लहर समाप्त होते ही सीएए को हम जमीन पर उतारेंगे और हमारे भाइयों को नागरिकता देंगे। ममता दीदी, आपको यही चाहती हो कि घुसपैठ चलती रहे और बंगाल से जो शरणार्थी आ रहे हैं उनको नागरिकता न मिले, मगर कान खोलकर तृणमूल वाले सुन ले, सीए वास्तविकता था, वास्तविकता है और वास्तविकता रहने वाला है। इसमें आप कुछ नहीं बदल सकते हो। माताओं भाइयों बहनों, ये नॉर्थ बंगाल हमारा पूरे उत्तर पूर्व से जोड़ने वाला प्रवेश द्वार है। यहां पर बंगाली, गोरखा, राजवंशी, आदिवासी, कोच, मेचे, राबा, टोटो और हिंदी भाषी सब एक दूध में जैसे शक्कर मिल जाती है इस तरह से रहते हैं। टीएमसी इसमें भेद कराना चाहती है, मैं आपको बताता हूं इसमें कोई भेद नहीं। और ममता दीदी, आपकी पार्टी उत्तर बंगाल की जनसांख्यिकी को बदलना चाहती है, यहां पर बहुलता बदलना चाहती है। हम बदलने नहीं देंगे, घुसपैठ को होने नहीं देंगे, आप समझ कर चलना। मित्रों, अब चाय बगान के मालिकों को जमीन देने के लिए उनके पास कानून है, परंतु गरीब मजदूरों को पर्जा पट्टा का अधिकार नहीं देना। वह जल जीवन मिशन सिर्फ 19% खर्च किया है। उत्तर बंगाल में एक भी बड़ा उद्योग नहीं लाए। राजवंशी, आदिवासी और गोरखा भाइयों के लिए आपने बटालियन बनाने का वादा किया था ममता दीदी, क्या हुआ जरा हिसाब मेरे राजवंशी और गोरखा भाइयों को दीजिए।
माताओं भाइयों बहनों, ये तृणमूल कांग्रेस की एक सोची समझी बोलकर घूम जाने की आदत रही, अब आप सब लोग इससे जानते हैं। मोदी जी ने देश भर में 80 करोड़ लोगों को मेरे साथ जोर से ताली बजाकर स्वागत करना, मोदी जी ने देश भर में 80 करोड़ लोगों को 2 साल से 5 किलो अनाज प्रति माह प्रति व्यक्ति फ्री ऑफ कॉस्ट। और ममता दीदी, मोदी जी के भेजे हुए थैलों पर अपना फोटो चिपका रही है, बंगाल वाले नहीं जानते हैं। मुझे बताओ बंगाल के भाइयों बहनों, टीका फ्री ऑफ कॉस्ट किसने दिया? जोर से बोलो, मोदी जी ने दिया या दीदी ने दिया? जोर से बोलो, किसने दिया? और जोर से बोलो, किसने दिया? हर गरीब को 5 किलो अनाज मुफ्त में किसने दिया? जोर से बोलो, किसने दिया? उत्तर बंगाल को 4 लेन एलिवेटेड कॉरिडोर देने का काम भी मोदी जी ने दिया है। कोरोनेशन ब्रिज 1100 करोड़ के खर्चे से बनने जा रहा है। हवाई अड्डा बागडोरा का 1300 करोड़ के खर्चे से उसका आधुनिकीकरण हो रहा है। नेशनल हाईवे 10 को 800 करोड़ रुपए के खर्चे से नया बनाने का काम चल रहा है। गोरखपुर से सिलीगुड़ी तक, ध्यान से सुनना, गोरखपुर से सिलीगुड़ी तक 30,000 करोड़ रुपया के खर्चे से 542 किलोमीटर का रोड बनने की शुरुआत हुई। सेवक रंगपुर रेल लाइन हमने शुरू किया है और इंटीग्रेटेड चेक पोस्ट भी बनाया है। मित्रों, न्यू जलपाईगुड़ी रेलवे स्टेशन का विकास 350 करोड़ रुपया से भारतीय जनता पार्टी की सरकार करने वाली है। और पूरे बंगाल में लगभग 4,400 किलोमीटर रेलवे 55,000 करोड़ के खर्चे से मोदी जी ने बनाना शुरू किया है। पर्यटन एक्टिविटी के लिए पर्वतमाला योजना के तहत, ये राजू यहाँ बैठा है, राजू जोर से ताली बजाना, दार्जिलिंग को इसमें कवर कर दार्जिलिंग के पर्यटन को बढ़ावा देने की बात की। गोरखा भाइयों बहनों को भी, दीदी हमेशा गुमराह कर, मैं आज मेरे गोरखा भाइयों बहनों को कहने आया हूं, अगर कोई एक पार्टी है जो गोरखाओं के हित में सोचती है तो केवल और केवल भारतीय जनता पार्टी। हमने कहा है कि संविधान की मर्यादाओं के तहत सारी समस्याओं का स्थायी राजनीतिक समाधान ढूंढ लिया जाएगा। दीदी, जीटीए चुनाव से गोरखाओं की समस्याओं का समाधान नहीं होने वाला है, आप समझ कर रखिए। माताओं भाइयों बहनों, मैं आज समग्र इस बड़ी रैली के माध्यम से, इसके बाहर भी हजारों हजारों लोग रोड पर खड़े हैं, इस बड़ी रैली के माध्यम से कहने आया हूं, ममता दीदी के कटमनी के खिलाफ, सिंडिकेट के खिलाफ, अत्याचार के खिलाफ, भ्रष्टाचार के खिलाफ, गुंडागर्दी के खिलाफ और राजनीतिक हत्याओं के खिलाफ भारतीय जनता पार्टी की लड़ाई चालू है। भारतीय जनता पार्टी तब तक चैन से नहीं बैठ सकती जब तक टीएमसी के अत्याचारी शासन को हम उखाड़ कर फेंक नहीं देते। भाइयों बहनों, 1 साल का मौका दिया था उनको, 1 साल का, सुधर जाइए, मगर नहीं सुधरे, सातवें आसमान पर रहते हैं। मैं उनको कहने आया हूं, अच्छे अच्छों का मिजाज जनता बदल देती है भाई, ये लोकतंत्र है। बदल सकते हो या नहीं बदल सकते हो आप? जोर से बोलो, बदल सकते हो या नहीं बदल सकते हो? भाइयों बहनों, भारतीय जनता पार्टी
ये महान पश्चिम बंगाल के अंदर फिर से एक बार लोकतंत्र प्रस्तापित हो, इसके लिए सब कुछ करेगी, इसका वादा लेकर मेरी बात को समाप्त करता हूं। मेरे साथ दोनों हाथ उठाइए, दोनों हाथ उठाइए, मजबूती से लड़ने के संकल्प के साथ मुट्ठी बीचिए और प्रचंड आवाज से बोलिए, भारत माता की, भारत माता की, भारत माता की, वंदे वंदे वंदे। माननीय स्वराष्ट्र मंत्री अमित शाह जी के साल पूरे स्वागत जानाबे प्रदेश सभापति माननीय डॉक्टर सुकांत मजुमदार महाशय। পুষ্পস্তবক দেবেন পশ্চিমবঙ্গের বিরোধী দল নেতা মাননীয় শুভেন্দু অধিকারী মহাশয়। সকলে মিলে একটি বড় মালা দিয়ে স্বাগত করবেন মাননীয় স্বরাষ্ট্রমন্ত্রীকে। माननीय মনোজ চিকা মহাশয়, আপনি আপনার হাতিটি তুলে দেবেন মাননীয় স্বরাষ্ট্রমন্ত্রী মহোদয়ের হাতে। শিবম প্রতি মুহূর্তের উৎসবের গয়না, শিবম জুয়েলারি হাউস চিরদিনের। ঠাকুরবাড়ির রিঙ্কু ঠাকুর, তারপর বেগম পটৌদি, আর আপনাদের শর্মিলা ঠাকুর। ওরিয়েন্টের গয়নায় চিরনতুন প্রতিদিন ওরিয়েন্ট জুয়েলার্স, সোনায় থাকুক সংসার। নতুন নয় কিন্তু নতুনের মতো চমক এনে দেয় প্রদীপ সব ফ্যাক্টরি ডিটারজেন্ট পাউডার আর সাবান। প্রদীপ সবুজ টগর সবই জামা কাপড়ের চমক আনে এবং অন্যকে চমকে দেয়। বাংলার ঘরে ঘরে উজ্জ্বলতার চমক এনে দিয়েছে প্রদীপ সব ফ্যাক্টরি ডিটারজেন্ট পাউডার ও সাবান। প্রদীপ সব ফ্যাক্টরি ডিটারজেন্ট পাউডার ও সাবান। প্রদীপ সব ফ্যাক্টরি হসপিটাল পাড়া কালিয়াগঞ্জ উত্তর দিনাজপুর।